अस्सलाम वालेकुम। लव बर्ड वैली की इस वीडियो में खुश आमदीद। आज की हमारी इस वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि हम अपने बजीज़ में लड़ाइयाँ जो होती हैं, जो अग्रेशन होती है इनमें, उसको कैसे कम कर सकते हैं। देखें, ये बहुत से लोग ये शिकायत करते हैं कि उनके बजीज़ बहुत लड़ाइयाँ करते हैं और बहुत अग्रेसिव हैं और लड़ लड़ के या तो एक दूसरे को मार ही देते हैं या फिर बहुत ज़्यादा ज़ख्मी कर देते हैं, जिससे अक्सर ये होता है किसी की आंख ज़ाया हो जाती है या दूसरा जो है वो उसको या तो उसका सर ही खा लेते हैं या उनकी चोंच तोड़ देते हैं। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है बजीज़ में कि ये बहुत ज़्यादा लड़ते हैं और इसी टॉपिक पे आज हम बात करेंगे किस तरह से हम इनकी एग्रेशन को कम कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका जो इनकी एग्रेशन को कम करने के लिए है वो ये है कि आप इनकी जो मटकियां हैं ना, उनको थोड़ा सा फासले पे लगाएं। फासले पे लगाने से ये होगा कि इनकी लड़ाइयाँ थोड़ी कम होंगी। जब आप साथ जोड़ के लगाते हैं मटकियाँ तो उससे ये होता है कि एक तोती है, उसने एक मटकी जो है वो सेलेक्ट की हुई है। अब वो जो साथ वाली मटकी होती है वो उस पर भी कब्ज़ा कर लेती है, वो उसमें भी किसी को आने नहीं देती। अगर उसने अंडे दिए हुए हैं तो तब भी वो अंडे छोड़ के आती है और आके दूसरी, अगर कोई तोती उसके साथ वाले मटकी पे आई है तो वो आके उसको मार के भगाने की कोशिश करती है, तो उससे उसके अपने भी अंडे ख़राब हो सकते हैं, दूसरी को भी वो ब्रीड नहीं करने देती। जब आप थोड़े फासले पे लगाते हैं तो उसमें ये चीज़ जो है वो काफ़ी कम है। इसके अलावा आप जो मटकियां हैं वो थोड़ी सी ज़्यादा लगाएं, जितने आपके पास जोड़े हैं उनसे ज़्यादा लगाएं। अगर मिसाल है आपके पास 10 जोड़े आपने रखे हुए तो आप 12 या 13 या 14 मटकियां लगाएं। जब आप ज़्यादा मटकियां लगाएंगे तो वो फिर दूसरी जो तोतियां होंगी उनके पास चॉइस होगी कि अगर एक फ़ीमेल जो है वो अगर दूसरी मटकी पे नहीं आने दे रही या उसने वो सिलेक्ट की हुई है तो वो फिर कोई और मटकी जो है वो सिलेक्ट कर लेगी। तो एक तो फासला ज़्यादा रखें और दूसरा आप मटकियाँ जो हैं वो अब जितने जोड़े हैं उनसे ज़्यादा लगाएं। और दूसरा तरीका जो है वो ये है कि आप इनको स्पेस ज़्यादा दें केज में। केज अगर बड़े में आप रखेंगे और तो फिर जो है वो उसमें ये होगा कि उनके पास फ़्लाइट ज़्यादा होती है। अगर एक तोती उसकी लड़ाई हो रही है, दूसरी को चेज़ कर रही है तो वो भाग के अपना बचाव करा लेती है। छोटे केजेस में चूँकि जगह कम होती है, अगर आप ज़्यादा जोड़े लगा लेते हैं उसमें तो फिर अगर तो लड़ते लड़ते वो गुथम गुथा हो गई हैं तो फिर तो दूसरी के लिए भागने का बहुत कम चांस होता है। वो फिर या तो उसको बहुत ज़्यादा ज़ख्मी कर देगी या तो फिर वो दूसरी मारी जाएगी ज़ख्मों से। तो स्पेस में ये है कि फ़्लाइट होती है, फ़्लाइट में ये एक्सरसाइज भी इनकी होती है, इसमें स्ट्रॉन्ग होते हैं, वो एक दूसरे अपना बचाव आम तौर पे कर लेते हैं। जो आमतौर पे लोगों ने 2x2 के केजेस हैं उसके अंदर 4-4 जोड़े लगाए हुए हैं, 5-5 जोड़े लगाए हैं, तो उसके अंदर तो बचाव का बहुत कम होता है चांस। और दूसरा वो करीब होते हैं तो उसकी वजह से अग्रेसिव भी ज़्यादा होते हैं। और आखिर में एक जो डाइट पे आपने देनी है उसमें आपने गंदम का इस्तेमाल करना है। मैंने जब ये गंदम में इनको देनी शुरू की थी तो मैंने देखा था कि मेरे परिंदों में एग्रेशन काफ़ी कम हो गई। गंदम जो है आपने सॉफ्ट फूड के तौर पे देनी है, भिगो के देनी है। रात को एक दफ़ा भिगो दें उसको और सुबह के टाइम जो है उनको डाल दें। तकरीबन 8 घंटे में, गर्मियाँ हैं आजकल, 8 घंटे में तो ये हो जाती, फूल जाती है तो नरम हो जाती है। तो ये बहुत शौक़ से खाते हैं और उससे ये होता है कि इनकी एग्रेशन भी जो है कम होती है। सर्दियों में आप इसको उबाल के भी दे सकते हैं, उससे ये होता है कि इसकी तासीर गर्म होती है। अगर भिगो के देंगे तो ये इसकी तासीर जो होती है वो ठंडी होती है। तो ये गंदम का इस्तेमाल करवाएं अगर आपके परिंदे जो हैं बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो रहे हैं। तो उम्मीद है कि इसकी वजह से, गंदम खाने से जो है आपके परिंदे जो हैं इनमें एग्रेशन कम होगी। दूसरा, ब्रीड भी अच्छी करेंगे और बच्चे भी अच्छे निकलते हैं। जब ये बच्चे इनके निकले होते हैं, ये गंदम खिलाते हैं तो सॉफ्ट फूड के तौर पे
जो बच्चे ये सॉफ्ट फूड खाते हैं तो वो काफ़ी हेल्दी होते हैं, उनके साइज़ भी बड़े होते हैं दूसरे बर्ड से। और तकरीबन सारे जो हैं वो पाले जाते हैं, उनमें से कम ही ऐसे होते हैं जो कि एक्सपायर हों। तो ये मैंने एक तरीका किया था, तो उसकी वजह से मेरे बर्ड्स में एग्रेशन बहुत कम हो गई थी और उनकी ब्रीड भी थी जो वो भी पहले से काफ़ी अच्छी हो गई थी। तो ये 3 तरीके मैंने आपको बताए हैं। एक तो आप अपनी मटकियाँ जो हैं वो ज़रा फासला छोड़ के लगाएं। दूसरा, मटकियाँ जितने जोड़े हैं उससे थोड़ी ज़्यादा लगा दें। और इसके अलावा स्पेस कोशिश करें कि इनके लिए बड़ा पिंजरा बनवाएं, और अगर छोटा पिंजरा है तो उसमें जोड़े थोड़े कम रखें, बहुत ज़्यादा ना रखें। और स्पेस ज़्यादा होने की वजह से जो है वो उनके पास जगह होती है। अगर एक तोती एग्रेसिव हो गई दूसरे पे, दूसरी फीमेल जो है वो भाग के अपना बचाव कर लेती है। कम स्पेस में ऐसा चांस नहीं होता, जब वो अगर काबू आ गई तो फिर तो वो उसको पकड़ ही लेगी। और तीसरा, मैंने आपको गंदम का इस्तेमाल बताया है, गंदम इनको डालें, बहुत अच्छी चीज़ है और ब्रीड अच्छी देख करेंगे। थोड़ी सी डालनी है, बहुत ज़्यादा नहीं डालनी, दाना भी इनको खाना चाहिए। अगर एक जोड़ा है तो एक जोड़े को आप 1 टीस्पून दे सकते हैं, तो वो बहुत है इनके लिए। और हफ्ते में मैं तो 2 दफ़ा देता हूँ, बाकी भी सॉफ्ट फूड देता हूँ। तो जब बच्चे निकले हों, बच्चों जब निकले हों तो आप डेली भी दे सकते हैं इनको। तो बच्चों को ये खिलाएंगे तो बच्चे भी बहुत अच्छे निकलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। इसके अलावा आप विज़िट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.lovebirdvalley.com, और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने बर्ड्स का बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।